आपने ज्यादातर प्लेन में सफर करते वक्त उड़ते हुए एक और प्लेन को नहीं देखा होगा। जबकि आप लाइव प्लेन ट्रैकर खोलेंगे तो आपको एक ही जगह पर कितने सारे प्लेन एक साथ उड़ते हुए दिख जाएंगे, जो कि सच भी होता है। मगर ये मत सोचिए कि 2-3 किलोमीटर दूर पे ही आपको एक और उड़ता हुआ प्लेन दिख जाएगा। पर इतने बड़े आसमान में कम से कम 20 किलोमीटर दूर से भी एक और प्लेन तो दिख जाना चाहिए, है ना? पर फिर भी नहीं दिखता। पर क्यों? दरअसल इसका बहुत ही सिंपल रीजन ये है कि हमारे प्लेन के आसपास भी दूसरे प्लेन्स हमेशा उड़ रहे होते हैं, लेकिन 800 से 900 किलोमीटर स्पीड में वो इतनी तेज निकल जाते हैं कि जिन्हें सिर्फ तभी देखा जा सकता है जब आप पूरे दिन बाहर देखते रहो।